नमस्कार दोस्तों। तो आज हमारी जर्नी का 5वां दिन है और मौसम ने एक अलग रुख ले लिया है। हमारे वीडियोग्राफर भाई साहब मिस्टर लाला भाई अभी तक यहाँ नहीं पहुँचे हैं, तो आज शायद हमें ब्रेकफास्ट स्किप करना पड़ेगा। बाकी के अपडेट्स के लिए आज के एपिसोड को अंत तक देखिए, जिसमें आपके लिए एक सरप्राइज़ क्विज़ रहेगा और आई होप कि आपको मज़ा आएगा। आज बारिश कुछ ज़्यादा है। यस बस थैंक यू भैया। आज जो हुआ है I was really upset. आई नो And not angry, upset. Today I was like कि मैं यार लाला भाई के साथ भाईबंदी बढ़ रही है, इस वजह से तो नहीं कहीं लीनियंट हो रहे। सीधी बात, नहीं, हाँ करेक्ट करेक्ट, प्रैक्टिकल नहीं चल रहा। काम अपनी जगह है, प्यार अपनी जगह है। बिल्कुल बिल्कुल। काम बनेगा तो प्यार रहेगा। बस इस बात को यही खत्म कर देंगे कि आज के से हमारा ना हो जो हुआ है जी जी जी, क्योंकि हमारा ही काम खराब होगा। आज अच्छा रेनी सीजन है, जो होता है बेहतर होता है। आज आप लेट हुए, आज हमने नाश्ता नहीं किया, तो शायद बेहतर होगा, एनर्जी हाई रहेगी। इतना खा के आते हैं, इतना यहाँ तक भर के आते हैं, देखते हैं कैसा रहता है। वी आर हेडिंग टुवर्ड्स एक्टर्स ट्रुथ। टुडे वी हैव अगेन सौरभ सचदेवा's क्लास, शिल्पा's क्लास एंड आई थिंक सो युवराज विल बी टेकिंग अ फर्स्ट क्लास। मैं कल रात को सोच रहा था कि अगर ऐसा बंदा मेरे साथ लंदन में होता तो मुझे ट्रेन करता तो मैं क्या ही बन जाता। सही में आई कांट हैव यू, दैट्स ओके, बट आई इट्स आल्सो गुड कि मैं आपके साथ यहाँ मिला, तो मुझे कुछ समझ आया कि मेरा ये वाला लाइफ में पार्ट मिसिंग है। मैं कर सकता हूँ, आई हैव टाइम, तो मैं कहीं ना कहीं लंदन में ये आर्ट सीखूंगा। आप मुझे सिखा दोगे, मुझे बेसिक्स पता लग जाएगा, बिकॉज 3 दिन क्लासेस है आपकी, तो अभी हमारे पास 4 हफ्ते पूरे ही पड़े हैं। सो गुरी ब्रो, इफ यू आर लिसनिंग, यू आर अमेजिंग। अगली बार जब भी मुंबई आऊंगा, आई विल फाइंड यू, कि करके दिखाऊंगा वो सब कुछ, हैंड स्टैंड से लेके सब कुछ। आप लोगों ने सिखाया है, जय जगह। अरे हटो। कैसे हैं आप? मुंबई गए आप दूसरी वाली मैंने लिखा, मैंने बनाया, तो मैंने फिर इसमें थोड़ी सी हेल्प ली गूगल से। किसी भी बात की टेक्नोलॉजी अगर यूज़ करो, मैंने पहले अपने आइडियाज़ लिख लिए, कार में सुनते हुए, वॉशरूम में सुनते हुए लिख लिए, उसमें से निकाल लिए बेहतरीन, जो मुझे बार बार फील हो रही है। फिर मैं कि मेरी प्रोसेस ठीक है, बट मैं सोच ठीक है, फिर मैंने लिख लिया। फिर मैंने कुछ स्टेप्स ढूंढे, लिखे, कुछ इम्प्रोवाइज किए, कुछ करके देखे, पर वो जो बना वो अच्छा बना, नहीं बना बना। तो अभी इस प्रोसेस में से आप चैट जीपीटी और गूगल को पूरे महीने के लिए बढ़ा सकते हैं, क्योंकि वो आपको हिंडर करेगा, वो आपको लेजी बना देगा। ठीक है, आप सिर्फ इस पे फोकस करो कि मुझे क्या मिला। हमारा कभी भी फोकस उसको सही करने पे, राइट करने पे, परफेक्शन फोकस ही नहीं है। अपना फोकस है कि सिर्फ आपकी बॉडी क्या फील करती है, आप वो एक्सप्रेस कर पा रहे हो कि हो सकता है अब आज ना कर पाओ, पर अगर आपको ये चीज़ रियलाइज नहीं होगी कि मैं आज नहीं कर पा रहा हूँ एक्सप्रेस, तो आप उस पर काम करके फिर 10 दिन बाद करोगे तो अपन उस एक्सप्रेशन पे और आपकी बॉडी की स्टोरी टेलिंग टूल्स को एक्टिवेट करने पे काम। गुड मॉर्निंग एवरीवन, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। अरे आपकी स्माइल आई मस्त है, अच्छा रहेगा। मेरे को बहुत अच्छा लगा। हर एलिमेंट में हम एक 5 मिनट का डांस ड्रामा बनाना है, जिसके पूरा मतलब माइंड है और ट्यूसडे हमें दिखाना होगा, परफॉर्म करना होगा। मेरे लिए करना है, ये मेरे लिए सिर्फ एक्टिंग क्लासेस नहीं है, ये मेरे लिए मुझे एनहांस करने के लिए हु आई एम, मैं कौन हूँ। यस, क्योंकि मैंने मेरी पर्सनैलिटी लोगों ने सपना चौधरी वाली बना दी है। वो जो एक सपना थी ना, जो पढ़ाई करती थी, बच्ची थी, और वो मैं खो चुकी हो गई हूँ। मैं वो वापस बाहर लेके आ रही हूँ, क्योंकि मैं एक नॉर्मल लड़की भी हूँ। Okay guys, so we are going to Sigri today to try the food here.
वहाँ पे ने बोला कि you got good features, you can try. Okay. So that again is obvious बात है, confidence level boost up होता है. That is an added advantage I feel. So looking good pushed you. नहीं, People's compliments. नहीं, I always wanted to do this. Cheers. But Okay. it was like कि लोग भी बोल रहे हैं यार, ये बोल रहे हैं कि Add you up. start correcting back. और Start correcting. क्योंकि वहाँ पे दूसरी हिंदी है, तो मुझे पता है कि मैं इस स्पेस में घुस सकता हूँ, अगर नहीं घुस गया तो वाई मैं क्यों ना करूँ। बस ये रीज़न था कि आगे आप लोगों से मिले, जुड़ गए, नए लोगों से मिलते रहेंगे। पिछली क्लास के जो बच्चे मिले थे उनसे मैंने रील्स बनाना सीखा। वहाँ मुझे पुश मिला था कि इंस्टा बढ़ाना है, उस इंस्टा बनाने में मुझे यहाँ भेज दिया। अब यहाँ से जो पुश मिलेगा 30 दिन बाद वो पता नहीं कहाँ ले जाएगा, पर मिल रहा है, चल रहा है मेरा रास्ता। थैंक यू भाई। मनोज जी हैं सिगड़ी से। मनोज जी ये आएगा तो देखोगे, आपको आपका हंसता हुआ चेहरा आएगा पूरा। बस थैंक यू। बढ़िया बढ़िया है बढ़िया। बढ़िया। स्वीट मोमेंट जो यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्यारा मुझे लग रहा है कि मैं ये मेमोरीज रिकॉर्ड कर रहा हूँ। जब मैं ये याद करूँगा आज से 5 इयर्स बाद, तो मैं खोल के दिखा सकता हूँ भाई मैंने ये देखो, मेरी उस टाइम मैं ये फील कर रहा था, मेरा चेहरा ऐसा था, मैंने जो आपको बात अभी दिखाई सुनाई वो मैं आपको दिखा पाऊंगा। अंकित जी रमन लड़का है ना, वो मुझे जानता है अच्छे से। मुझे यहाँ पे प्रॉपर ये पसंद है कि आप यहाँ पर आपने ये चीजें अपडेटेड रखनी है। जैसे ये ईयरबड खुल गए, थ्रो इट। ठीक है भाजी। और ब्लैंकेट पूरा खोल दीजिए करेगा। आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ 2 टॉवल ओके हैं, ये आप हर रोज फेंकिए। अगर ये हमसे रोज पैसे लेते हैं ना होटल वाले, तो हम रोज इनका ऐसी बातें कर रहे हो। आइए, और आप इस पे एक बेड कवर डाल सकते हैं, हमेशा डालते हैं, वो डाल के जाते थे। आप यहाँ पे थोड़ा सा वो कुशन्स लगा सकते हैं, आप कर सकते हैं। आपको मैंने नहीं बताया था, मैंने आप बता दिया है। हमें यहाँ फूड बास्केट होटल की तरफ से मिलती है। मैं डाल दिया अभी, रिक्वेस्ट डाल दिया। अब डाला ना आपने? मुझे नहीं फूड बास्केट है, मुझे पता नहीं था, अभी रमन ने मुझे कॉल करके बोल दिया। जी ठीक है, कोई बात नहीं, आपको नहीं पता था। और हम ये चाहते हैं आप 2 वाटर बोतल यहाँ छोड़ दें, ठीक है। 2 वाटर बोतल वहाँ छोड़ दें, 2 वाटर बोतल वहाँ छोड़ दें। ठीक है, यही हमारा एक घर है। ऐसे तो मैं गलत नहीं हूँ इसमें कि किसी को, मेरी देखने वाले ऑडियंस को लगे आई एम गोइंग क्रूअल ऑन पीपल। ये मैं क्रूअल नहीं हूँ। आप जितना मुझसे पे कर रहे हैं, होटल नहीं छोड़ता है। आप लोग रिलेट कीजिए। और आप सर्विसेज, मैंने इतने पैसे क्यों खर्चे कि सर्विसेज तो अच्छी मिले। यही मेरा प्लेग्राउंड है, प्लेग्राउंड सजा रहेगा तो अच्छा रहेगा। आई एम नॉट गोइंग क्रूअल, मैं क्रूअल आदमी नहीं हूँ, मुझे पता है उसकी गलती नहीं है। दिन भर की मेहनत के बाद हम निकल पड़े हैं थोड़े सैर सपाटे के लिए, होटल को एक्सप्लोर करने के लिए और आज की शाम का मज़ा लेने के लिए। वाकई बम्बई की शाम में कुछ बात तो अलग है यार, जो हमेशा आपको कुछ अच्छा करने के लिए मोटिवेट करती है। जिम चलते हैं, आज शाम को जिम जा रहे हैं। 7 बज गए हैं। आज दिन कल से बहुत बेहतर था, स्लो था। आज बहुत बढ़िया क्लास में एंटरटेनमेंट हुआ, हमने परफॉर्म किया। एक परफॉर्मेंस मैंने बढ़िया दी, एक परफॉर्मेंस थोड़ी हल्की दी। आज हमें हमारे दोस्तों ने, हमारे होने वाले नए जो दोस्त हैं, उन्होंने ये बताया है कि आयुष जी आप में क्या बेहतर है और क्या खराब है। हम वो बातों के बारे में सोचेंगे, उन बातों के बारे में गौर करेंगे, जो चेंज कर सकते हैं वो चेंज करेंगे। हमने कुछ तो ऐसा किया है कि वो हमारे बारे में बात कर रहे हैं। लाला भाई ऐसे ही तो था। अरे लोग मुझे कहते हैं लोटा जिम ही करता रहता है। पिछले 4-5 दिनों में 2 दिन जिम आए होंगे हम। ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है भाई।
कार्डियो हो गया, स्पा हो जाएगा, डेड टिश्यू स्किन सब सेट। रूम नंबर 622।